तो दोस्तों मैं इसको अच्छा तरीक़ा से रिपेयर कर लिया हूँ। चलिए इसको चेक करते हैं क्या मेरा वर्क करता है या नहीं कर रहा है। तो चलिए इसको हम ऑन करते हैं। तो अभी देख सकते हैं हमारे पास में एक ब्लूटूथ स्पीकर है जो कि रॉक म्यूजिक कंपनी का है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका लोगो। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है, कभी भी इसको चार्ज में लगाइएगा ना, मतलब तो अगर आपके पास भी ऐसा प्रॉब्लम आया हो तो आप इसको आसानी से इसको रिपेयर कर सकते हैं। और इस वीडियो देखने के बाद स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सिखाऊंगा। इसको तो ज़्यादातर आपको एक स्टेप में ही मतलब इसका प्रॉब्लम क्लियर हो जाता है, लेकिन वो नहीं हुआ तो दूसरा मतलब स्टेप में तो एकदम 100% ये प्रॉब्लम इसको रिपेयर आप अपने घर पे कर लीजिएगा। तो आप वीडियो में बने रहिए। चलिए हम इसको प्रॉब्लम बताते थे। देखिए इसका प्रॉब्लम है, इसको जब भी चार्ज में लगाइएगा तो मैं आपको बता देता हूँ। इसको कभी भी चार्ज में लगाइएगा, जितना देर भी लगा लीजिए आप, 1 घंटा 2 घंटा 3 घंटा जो भी लगा लीजिए। देखिए इसको चार्ज में लगाते हैं और उसको चार्ज में लगाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे चार्ज में लगाने के बाद तो देखिए यहाँ से जाली को मैं ऊपर करता हूँ और उसके बाद बताते हैं। ओपन होने के बाद यहाँ पे स्क्रू रहता है। तो चलिए 4 स्क्रू है तो इसको फटाफट यहाँ से खोलते हैं। तो इसको पीछे के साइड से ये निकल जाता है। देखिए इसको यहाँ पे रखते हैं, उसके बाद में हम तो इसको ढक्कन रखते हैं। दोस्तों इसको खोलने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे एक स्पीकर और एक बैटरी और यहाँ पे इसका बोर्ड है। तो बोर्ड चलिए हम निकालते हैं, उसके बाद फिर आपको दिखाते हैं इसका कनेक्शन वगैरह। तो यहाँ से ये आसानी से निकल जाता है। तो यहाँ ये लॉक में फंसा हुआ है। थोड़ा जाम है तो इसको आराम से, तो देखिए दोस्तों ये निकल गया। और दोस्तों इसका कनेक्शन मैं आपको समझा दूं तो देख सकते हैं, मैं थोड़ा क्लियर के लिए आपको समझा देता हूं। देखिए यहाँ पे इसका बैटरी का कनेक्टर है और यहाँ पे ये स्पीकर का है। तो बैटरी कभी भी आपको जो कनेक्शन रहेगा ना वहाँ पे रेड, ये जो है इसका लॉक है ये रेड रहेगा और ये वाइट वाला जो इसका स्पीकर का रहता है। तो देखिए यहाँ पे ये बैटरी का है। तो दोस्तों इस जो प्रॉब्लम है ना, उस प्रॉब्लम में ज़्यादातर आपको जो जहाँ से आपको जो दिक्कत रहता है इसमें, और ऐसा मतलब दिक्कत आता है वो बैटरी से आता है। तो आपको क्या करना है, एक बैटरी आप चेंज कर लीजिएगा। मैं आपके सामने बैटरी चेंज करता हूँ, उसको दिखाता हूँ। देख सकते हैं मेरे पास में एक बैटरी है, ये बैटरी है और इस बैटरी को मैं चेंज करूँगा। और सबसे पहले तो आप यहाँ पे माइनस प्लस देख लीजिएगा, इस बोर्ड में रहता है। तो मैं वो भी आपको मैं क्लियर दिखा देता हूँ ताकि कोई भी मतलब प्रॉब्लम आपको न रहे। देखिए यहाँ पे ए प्लस बी प्लस और बी माइनस लिखा हुआ है, मतलब जो इसका जो ब्लैक वाला वायर है ना माइनस है तो उधर जाएगा, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा। और यहाँ पे मैं सेम चीज़ करता हूँ, इसमें लगाते हैं। देखिए यहाँ पे लगा दिए और देखिए ये ऑन हो गया क्योंकि ये बैटरी चार्ज नहीं है। तो इसको मैं अभी चार्ज में लगाता हूँ और उसके बाद हम आपको लाइव दिखा रहे हैं। देखिए बैटरी कौन सा है, ये बैटरी लगाए हैं और ये बैटरी हटा दी है और इसको चार्ज में लगाते हैं। फिर हम आपको देखिए जो भी चीज़ मैं बताता हूँ ना वो मतलब जो रियल होता है वही मैं अपने चैनल पर वीडियो बनाता हूँ। तो आप लोग मेरे चैनल को देखिए। अब इसको ऑन कीजिएगा तो ये 100% बजेगा, लेकिन इस बैटरी लगाने के बाद ये नहीं मतलब साउंड करता था।
Cell battery, please charge. तो Power off. तो दोस्तों देखिए ना कि मैं ये चीज़ किया हूँ ना, तो मतलब 100% ये काम किया है। ठीक है, तो जैसा कि मैं बताया हूँ वैसा ही आपको इसको रिपेयर कर लेना होगा। ठीक है, तो आई होप मेरे वीडियो से आपको कुछ सीख मिला है, कुछ जानकारी मिला है। तो आपको क्या करना है, एक लाइक, एक कमेंट, मेरे चैनल में पहली बार होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।